हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ हेमंत जैन। आज हम एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं जो कि काफ़ी अच्छा रिटर्न दे सकता है। लास्ट 20 तारीख को काफ़ी अच्छा ये बढ़ा था और जो इनके जो प्रोडक्ट्स हैं वो पोल्ट्री फार्म रिलेटेड हैं, एग्स के प्रोडक्ट हैं। तो इसी के बारे में हम बात करेंगे। आप ये चार्ट देख सकते हैं, 1 साल का ये लगभग 80-70 के करीब चलता था और अभी ये जो है स्टॉक लगभग 100 के करीब चल रहा है। तो इसी के बारे में हम बात करेंगे और आने वाले समय में ये कितना ग्रोथ कर सकता है। तो चलिए मैं शुरू करूँगा। उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। तो ये जो स्टॉक है ये SKM एग प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट इंडिया लिमिटेड है। तो ये 20% बढ़ा था लगभग 20 तारीख को। ये क्यों बढ़ा था उसके बारे में आप जान लीजिए, क्योंकि ये एग के प्रोडक्ट्स बनाती हैं और जो अंडे हैं उनके जो दाम है लगभग 10 to 25% बढ़ चुके हैं और उसी के कारण जो ये स्टॉक है ऊपर चढ़ा था और लगभग ये 80 के करीब चलता था, 80 to 90। और इसका जो मूविंग एवरेज आप देख सकते हैं लगभग 87 का है। उस रेट पे काफ़ी दिनों से ये चल रहा था और जैसे ही ये जो एग के रेट बढ़े हैं तो उसी के कारण इसमें भी उछाल आया है और बाइंग भी आई है। और इसका जो 52 वीक लो आप देख सकते हैं 61 रुपीज़ का है और हाई 115.90 का है। और इसका मैं आपको लगभग 5 साल का भी चार्ट दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं 200 के ऊपर भी ये जा चुका है और उसके बाद फिर नीचे आया था और अब फिर से जो एग के दाम बढ़े हैं उसके कारण ये स्टॉक थोड़ा ऊपर आया है। और अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए थोड़ा होल्ड कर सकते हैं तो ये स्टॉक जो यहाँ से है 160 to 180 भी लेवल दिखा सकता है, लेकिन ये एक ही दिन में 20% बढ़ा है तो थोड़ा वेट कर लीजिए। और थोड़ा अगर नीचे आता है लगभग 92 के करीब तो उस टाइम आप बाई करिएगा। ज़्यादा गाय करके मतलब नहीं है, क्योंकि लोअर लेवल्स पे अगर लेंगे तो आपको प्रॉफिट ज़्यादा होगा। तो इस स्टॉक पर आप वॉच कर सकते हैं, वॉच करते रहिए। अच्छे लेवल्स अगर नीचे फिर से आते हैं तो आप ये स्टॉक ले सकते हैं। और आप देख सकते हैं पोल्ट्री फार्म के जितने भी स्टॉक्स हैं काफ़ी अच्छे बड़े हैं, जैसे कि वेंकीज, अवंती फीड्स, काफ़ी कंपनीज़ हैं, काफ़ी अच्छा ग्रोथ किया है कुछ सालों में। तो ये जो स्टॉक है ये भी कर सकता है और इसका जो मार्केट कैप है 280 करोड़ का है, EPS 0.83 की है और बुक वैल्यू 33 का है और फेस वैल्यू 10 रुपये का है। तो इस कंपनी की वेबसाइट पर जाकर मैं आपको बताता हूँ कि ये क्या क्या प्रोडक्ट्स बनाती हैं। ये आप देख सकते हैं इसकी वेबसाइट SKM एग प्रोडक्ट्स। और ये जो कंपनी है एक्सपोर्ट भी कवर करती है और इंडिया में भी सप्लाई करती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 1996 में ये जो कंपनी स्टार्ट हुई थी और इनका जो प्रोडक्ट्स है SKM एग प्रोडक्ट्स इज़ वन ऑफ द लार्जेस्ट एग प्रोसेसिंग प्लांट इन एशिया विद कैपेसिटी ऑफ 1.8 मिलियन एग्स पर डे टू प्रोड्यूस 6,500 टन्स ऑफ एग पाउडर एनुअली। तो आप देख सकते हैं इतनी कैपेसिटी इनकी है और अच्छी ग्रोथ कर रही है। और जितने भी सर्टिफिकेशंस चाहिए इनके पास सारे हैं और इनके जो प्रोडक्ट्स हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। लगभग आप देख सकते हैं एग पाउडर है, बेकरी मिक्स है, लिक्विड एग हैं और एग्स भी सप्लाई करते हैं। जो एग पाउडर है वो पास्तास, बेकरी, नूडल्स, मीट एंड फिश प्रोडक्ट्स में मिलाने के लिए काम आता है। तो ये सारे प्रोडक्ट्स हैं और ये जो स्टॉक है काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है, क्योंकि जो रेट्स बढ़े हैं एग्स के और इनके प्रोडक्ट्स के भी रेट बढ़ सकते हैं तो इनको प्रॉफिट काफ़ी अच्छा हो सकता है। लेकिन आप इस पे वॉच करिए, थोड़ा अगर नीचे आता है तो उस टाइम ही लीजिए, क्योंकि ये अब 20% बढ़ चुका है। तो आज इसी के बारे में बताना था और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ताकि ऐसे ही इम्पोर्टेंट अपडेट्स आप तक पहुँचते रहे। चलिए, थैंक यू।